तो दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त राज और आपका स्वागत करता हूँ आपको अपने एक नए ब्लॉग में, जो कि इस समय वो मेरा फर्स्ट ब्लॉग है। ये तो ब्लॉग मेरा पहला है, इसलिए किया है पर मैंने कभी स्पेशल ब्लॉगिंग के लिए कभी जर्नी नहीं की थी मोटो ब्लॉग के लिए, लेकिन आज मैं कर रहा हूँ। ब्लॉगिंग करता हूँ लेकिन मोटो ब्लॉगिंग नहीं करता था, तो मोटो ब्लॉगिंग आपको स्टार्ट हो गई है। तो आपको कुछ एडवेंचर भी दिखाएंगे। अरे रे यार, पेड़ की कटाई शुरू हो गई। जो लाइन के आसपास आ रही है, लाइन आ रही है मेरे पे, तो मुझे पेड़ आ रहे हैं जो काट रहे हैं।